ଅଧା ଭାରତ ତାଣ୍ଡବ କରୁଛି ବର୍ଷା ଉବୁଟିବୁ ରାଜଧାନୀ ହନ୍ତ ସନ୍ତ ଜନତା ଦିଲ୍ଲୀରେ ପଚାଶ ବର୍ଷର ରେକର୍ଡ ଭାଙ୍ଗିଲା ବର୍ଷା ହିମାଚଳ ଏଥର ସର୍ବାଧିକ ପ୍ରଭାବିତ ଏକାଧିକ ରାଜ୍ୟର ମନ୍ତ୍ରୀ ଓ ଅଧିକାରୀଙ୍କ ସହ କଥା ହେଲେ ପ୍ରଧାନମନ୍ତ୍ରୀ ବର୍ଷୁଛି ମୌସୁମୀ ଭାସୁଛି ସହର ଉତ୍ତର ଭାରତରେ ବନ୍ୟା ସ୍ଥିତି ରାସ୍ତାରେ ଚାଲୁଛି ଡଙ୍ଗା ପାଣି ଭିତରେ ବନ୍ଦ ପଡ଼ିଛି କାର ଓ ଟ୍ରକ୍ ଦିଲ୍ଲୀ ଓ ପଞ୍ଜାବରେ ବି ଲାଗି ରହିଛି ପ୍ରବଳ ବର୍ଷା ହିମାଚଳ ପ୍ରଦେଶ ସର୍ବାଧିକ ପ୍ରଭାବିତ ଦିଲ୍ଲୀରେ ଗତ ପଚାଶ ବର୍ଷର ରେକର୍ଡ ଭାଙ୍ଗିଛି ବର୍ଷା ଏକାଧିକ ସହରରେ ସାଧାରଣ ଜୀବନଯାତ୍ରା ଠପ୍ ହୋଇପଡ଼ିଛି ଅନେକ ରାସ୍ତା ପୋଲ କଲଭର୍ଟ ମଧ୍ୟ ବନ୍ୟା ଜଳରେ ଧୋଇଯିବା ଫଳରେ ଯୋଗାଯୋଗ ଯାତାୟାତ ପ୍ରଭାବିତ ମଧ୍ୟ ହୋଇଛି ଏବେ ମଧ୍ୟ ବର୍ଷା ଜାରି ରହିଥିବା ବେଳେ ଆସନ୍ତାକାଲି ସନ୍ଧ୍ୟା ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଏ ପରିସ୍ଥିତି ଜାରି ରହିବା ନେଇ ପାଣିପାଗ ବିଭାଗ ପକ୍ଷରୁ ପୂର୍ବାନୁମାନ କରାଯାଇଛି Currently, if you see in terms of warnings, today also we have given extremely heavy rainfall warning for Himachal Pradesh. We have given a very heavy rainfall warning, mostly it is likely over western Uttarakhand and north Punjab, heavy to very heavy rainfall, that means up to 20 centimeter rainfall is likely. In the eastern side, since the monsoon trough has moved, eastern end of the monsoon trough has moved northwards, we are seeing and likelihood is there of very heavy to extremely heavy rainfall over sub-Himalayan West Bengal, Assam, especially Meghalaya and Arunachal Pradesh for the next 3 days. Madam, even today we are expecting that this situation will continue, especially over Himachal Pradesh. We have given extremely heavy rainfall, but along with that we have given red alert based on the impact as well as the likelihood of people being affected. As you've seen, landslides as well as flash flooding has become and road blockages have become very common. ଲଗାଣ ବର୍ଷା ଫଳରେ ହିମାଚଳ ପ୍ରଦେଶରେ ସ୍ଥିତି ବେହାଲ ହିମାଚଳ ପ୍ରଦେଶ ସର୍ବାଧିକ ପ୍ରଭାବିତ ହୋଇଛି ଚଳିତ ବର୍ଷାରେ ବିଭିନ୍ନ ସ୍ଥାନରେ ବର୍ଷାର ଜଳସ୍ରୋତ ଓ ଭୂସ୍ଖଳନ ଘଟିଛି ରାଜ୍ୟରେ ଏକାଧିକ ସହରରେ ଜୀବନଯାତ୍ରା ପ୍ରଭାବିତ ହୋଇଛି କୁଲ୍ଲୁ ମନାଲି ଓ ରାଜଧାନୀ ସିମ୍ଲା ମଧ୍ୟରେ ଯୋଗାଯୋଗ ବିଚ୍ଛିନ୍ନ ପ୍ରାୟ ହୋଇଛି ସେପଟେ ମାଣ୍ଡିରେ ପ୍ରବଳ ବର୍ଷା କାରଣରୁ ଜାତୀୟ ରାଜପଥ ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ରୂପେ ବନ୍ଦ ହୋଇଯାଇଛି ସରକାରଙ୍କ ତରଫରୁ ହେଲ୍ପଲାଇନ୍ ନମ୍ବର ମଧ୍ୟ ଜାରି କରାଯାଇଛି ସେପଟେ ହଜାର ହଜାର ପର୍ଯ୍ୟଟକ ଫସି ରହିଛନ୍ତି ସେପଟେ ଉତ୍ତରାଖଣ୍ଡରେ ପର୍ଯ୍ୟଟକ ନିଖୋଜ ଉତ୍ତରାଖଣ୍ଡରେ ବର୍ଷା ଜଳରେ ଭାସିଯାଇ ଅନେକ ପର୍ଯ୍ୟଟକ ନିଖୋଜ ଖବର ସାମ୍ନାକୁ ଆସୁଛି ଉତ୍ତରାଖଣ୍ଡ ମୁଖ୍ୟମନ୍ତ୍ରୀ ପୁଷ୍କର ସିଂ ଧାମୀ ରାଜ୍ୟବାସୀଙ୍କୁ ସତର୍କ ଓ ସୁରକ୍ଷିତ ରହିବାକୁ ପରାମର୍ଶ ଦେଇଛନ୍ତି ପାଗରେ ପରିବର୍ତ୍ତନ ନ ଆସିବା ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ପର୍ଯ୍ୟଟକମାନେ ଯାତ୍ରା ନ କରିବାକୁ ମଧ୍ୟ ଅନୁରୋଧ କରାଯାଇଛି ସେହିପରି ପାଣିପାଗ ବିଭାଗର ସୂଚନା ଉପରେ ଧ୍ୟାନ ଦେବାକୁ ମୁଖ୍ୟମନ୍ତ୍ରୀଙ୍କ କାର୍ଯ୍ୟାଳୟ ପକ୍ଷରୁ କୁହାଯାଉଛି मैं जम्मू से आया हूँ मेरे को चार पाँच दिन हो गए हैं इधर पे आए हुए और अगर आप देखेंगे तो इस टाइम तो पहले दो तीन दिन तो माहौल ठीक था अब जब से बारिश हो रही है लैंडस्लाइड्स वगैरह हो रहे हैं अब फैमिली भी है साथ में तो वो भी घबराए हुए हैं कि क्या होगा क्या नहीं होगा तो बस यही देखे कि अब तो हम सेफ जगह पहुँच ही गए हैं बट आगे देखिए क्या होता है क्या नहीं होता है बट अभी यही है कि आप रिस्क ना लें और जितना भी हो सकता है कि अपने घरों के अंदर रहें ताकि आप सेफ रहेंगे अगर फ्लड की बात करें तो जो ये जो नदी है ब्यास है ये तो ठीक ठाक मतलब कि उफान पे है पानी रोडों पे आ गया है जगह जगह मोड़ों पे रोड बह गई है जिसकी वजह से लोगों को जो टूरिस्ट है बेसिकली उनको तो बहुत ज़्यादा दिक्कत आ रही है बाकी बाकी गवर्नमेंट ऑफ हिमाचल प्रदेश है ही है जगह जगह पुलिस भी खड़ी की हुई है लोगों को इंतजार कर रहे हैं कि भाई आगे नहीं जाइए उनका पूरा काम वो कर रहे हैं बाकी टूरिस्ट के लिए तो यही है कि पुलिस हर जगह खड़ी हो ताकि वो उनकी हेल्प कर सकें रेड अलर्ट है मौसम विभाग की वजह से कि आगे तीन चार दिन और बारिश बताई हुई है तो अभी तक तो अपने घरों में बने रहे अब बाहर ना निकलें तो ज़्यादा बेटर रहेगा प्रदेशवासियों से एक बार फिर मैं अनुरोध करना चाहता हूँ कि वो अगले 24 घंटे तक अपने घरों में रहें क्योंकि बहुत तेज़ बारिश होने की संभावना अगले 24 घंटों में है हमने आपदा से निपटने के लिए तीन नंबरों को जारी किया है ये नंबर है 1100 नंबर 1070 नंबर 1077 नंबर यानी कि 1100 1070 1077 और इन नंबरों पर आप कॉल करके जो भी कोई व्यक्ति आपदा में फंसा उसकी जानकारी आप इन नंबरों के माध्यम से हमारे माध्यम से पहुंचा सकते हैं मैं भी 24 घंटे आपकी सेवा के लिए उपलब्ध हूं मेरा टेलीफोन 24 घंटे आपके लिए खुला रहेगा
इस आपदा की घड़ी में मैं सभी विधायकों से एक बार फिर अनुरोध करना चाहता हूं कि वो अपने विधानसभा क्षेत्र में रहें, लोगों पर जो विपदा आई है उसमें उनका सहयोग करें और जो नुकसान हुआ है नुकसान की भरपाई के लिए भी आप लोगों के साथ सहयोग करें। जो लोग अभी फंसे हुए हैं हमारी सरकार उनको निकालने का प्रयास कर रही है। 14 के करीब इस आपदा में लोगों की जान गई है। मेरा सभी से एक बार फिर प्रार्थना है कि हिमाचल प्रदेश में इस विपदा की घड़ी में सभी प्रदेशवासी एकजुट होकर सरकार का सहयोग करें और अगले 24 घंटों में घरों में ही बने रहें। सेबड़े 50 वर्षर रेकर्ड भांगी दिल्ली राजधानी दिल्ली में मध्य प्रबल वर्षा गत 5 दशंधि रेकर्ड भांगी 1982 मसीहा पर आज मात्र 24 घंटा मध्य राजधानी दिल्ली में सर्वाधिक वर्षा रेकर्ड करा जाई। रविवार पूर्वाह्न सुधा दिल्ली में 153 मिलीमीटर वर्षा रेकर्ड करा जाई। शहरर किसी स्थान में जलबंदी समस्या सृष्टि होई, यातायात और जोगाजोग संपूर्ण रूपे प्रभावित होई। जब 150 mm बारिश होगी हमें भी कैपेसिटी बढ़ाने में 1 से 2 दिन का तो समय लगना ही है। अब हम लगातार वेदर डिपार्टमेंट से भी टच में हैं कि क्या परिस्थिति बन रही है, क्योंकि दूसरी तरफ ये सिर्फ दिल्ली की हालत नहीं है, दिल्ली, हरियाणा, पंजाब, हिमाचल प्रदेश हर तरफ यही हालात हैं। इनफैक्ट हरियाणा भी लगातार यमुना में हथनी कुंड बराज से पानी छोड़ता जा रहा है। तो अब तो दिल्ली वालों के सामने ये भी एक थोड़ा सा चिंता का विषय है कि परसों तक डेंजर लेवल से ऊपर पानी निकल जाए। देखिए, परसों से लेकर कल थोड़ा कम हो गया, कल से आज भी उम्मीद है कि थोड़ा कम होगा, मगर ये इंटरेक्शन आपका हर साल कहीं ना कहीं होता है। इस बार आप अनफॉर्चुनेटली या अनफॉर्चुनेट दिल्ली के ऊपर हुआ है, तो आपको 41 साल बाद वो देखने को मिले, क्योंकि ये बहुत इतना छोटा रीजन के ऊपर फोकस नहीं रहता है, एक पूरा लाइन के हिसाब से आप देखेंगे, क्लाउड पूरा एक लाइन के हिसाब से बना हुआ है। ये पूरा रीजन गुजरात से लेके आपका हिमाचल प्रदेश तक, ये पूरा लाइन में हमारा भारी, अति भारी से लेके एक्सट्रीमली हैवी रेनफॉल चल रहा है, चलेगा। और आपका दिल्ली नहीं तो आपका हरियाणा में ऐसे बारिश पहले भी दूसरे सालों में भी देखने को मिले हैं। आपको याद होगा उत्तराखंड में भी ऐसा बारिश, बहुत ज्यादा बारिश हुआ था, तो इस तरह का फिनोमेनन होता है। सबरे स्थिति को नजर रखी अलर्ट जारी करी चीफ पानीपाग विभाग। भारतीय पानीपाग विज्ञान केंद्र रो सूचना अनुसार काली पर्यंत समग्र उत्तर भारत रे वर्षा स्थिति लागी रहबो। दिल्ली, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, राजस्थान, पंजाब एवं जम्मू काश्मीर रे वर्षा लागी रहबो। समस्त सुरक्षित स्थान में रहा बाहर को न बाहर सतर्क कर विभिन्न राज्य सरकार माने मध्य स्थिति को देखी प्रस्तुति और मुकाबला जारी रखी। अपने पहाड़ गिर गया है और पेड़ वगैरह गिर गया काफी, इसलिए दिक्कत है। तो अब कैसे जाएंगे? अब बस पे जाएंगे। मैं अब घर जाना है तो बारिश बहुत हो रही है, कल भी बारिश हो रही थी, कल तो हम वैसे कार में घूम लिए थे तो बारिश का इतना हमें असर नहीं हुआ, अब बहुत ज्यादा बारिश हो रही है। सुबह घूम रहे हैं हम, पहले छाता नहीं मिला हमें, वहाँ पर आगे गए थे हम म्यूजियम घूमने गए थे तो वहाँ पे बारिश में भीगते हुए आए हैं। अब हम यहाँ पे ट्रेन देखने के लिए आए थे, हम ट्रेन देखने नीचे तो आगे, पर यहाँ पे आने के बाद पता चला ट्रेन रद्द है, अब हम बस से जाएंगे, अब ऊपर के लिए जा रहे थे तो अब देखते हैं। तो एक्चुअली लैंडस्लाइड हुआ है ना, उसकी वजह से यहाँ पे तो सारी गाड़ियाँ लगी हुई हैं। कितनी गाड़ियाँ रुक गई हैं लगभग? लगभग तो 100 गाड़ियों के आसपास लगी हुई है, दोनों तरफ लगी हुई है। रोड की हालत तो बहुत ही खराब है, क्योंकि हर जगह स्लाइडिंग हो रही है और बहुत दिक्कत पड़ रही है अभी तो। कितनी देर से यहाँ फंसे हुए हैं? अभी तकरीबन 1.5-2 घंटे हो गए, पता नहीं बोल रहे हैं वाला जेसीबी आ रही है पर अभी तक तो आई नहीं, सिर्फ पूरे स्लाइडिंग हो रखी है। हम तो बीच में पत्थर उठा उठा के आ रहे थे जैसे रोड पे पड़े हुए, तो इसलिए आगे आ रहे थे, इधर तो ज्यादा ही हो गया कुछ अभी। सबड़े उत्तर भारत में वर्षा और परवर्ती बन्या स्थिति नहीं समीक्षा करिछन्ती प्रधानमंत्री। उत्तर भारत समेत देशर विभिन्न स्थान में जारी रहिथिबा वर्षा विपात स्थिति रो समीक्षा करिछन्ती पीएम मोदी। आज पीएम मोदी एकाधिक राज्य वरिष्ठ मंत्री और अधिकारी वर्षा स्थिति आलोचना करिछन्ती। वर्तमान ताजा स्थिति और जारी रहिथिबा उद्धार ऑपरेशन संपर्क में मंत्री और अधिकारी माने प्रधानमंत्री को अवगत कराइछन्ती। इस संपर्क में पीएम को कार्यालय पक्षरु ट्वीट करी सूचना जारी करा जाइछि। रिपोर्ट ऑर्गस्ट।